देखो आज मैं अपना टाइम वेस्ट करने के लिए इंस्टाग्राम पर रील देख रहा था और अचानक से मेरे को याद आता है कि मेरे को शहर जाने के लिए ट्रेन की टिकट बुक करनी है। और मैं फटाफट अपने दोस्त को कॉल करता हूँ और मेरे को क्या बताता है भाई कि इस गांव में तो ट्रेन चलती ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो स्टेशन है वो भूतिया स्टेशन है, इसलिए यहाँ पर कोई ट्रेन नहीं चलती है। और मेरे को इन गाँव वालों पर भरोसा नहीं था, इसलिए मैं अपनी धन्नो निकाल कर स्टेशन की तरफ चल देता हूँ। हाँ, अभी मैं तुम्हें भी भूत दिखाऊंगा, लेकिन बिना कंजूसी के इस शॉट को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो मेरे भाई। और मैं तुरंत स्टेशन पे पहुँच जाता हूँ। और ये क्या भाई, और ये ट्रेन पटरी के नीचे कैसे खड़ी हो सकती है यार? कौन हो तुम? यहाँ से चले जाओ वरना मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। कौन हो तुम और सामने क्यों नहीं आते? और ये क्या, ये ट्रेन अपने आप कैसे चल रही है? और ये क्या, ये जमीन के अंदर कैसे जा रही है भाई? यहाँ दोबारा लौट कर आना मत वरना इस ट्रेन के साथ तुम्हारी भी जान ले लूंगा मैं। मतलब इसमें सच में भूत है? अरे भाई ये हड्डियाँ टूट गई।